भाई अगर तुम एक क्रिएटर हो तो ये वेबसाइट तुम्हारे इतने काम आने वाली है कि तुम सोच भी नहीं सकते। आ जाओ चलो दिखाता हूँ। गूगल पर सर्च करके सिंपली इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। यहाँ तुम्हें सारे के सारे ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। इनमें बेसिक से लेकर एडवांस तक जितने साउंड इफेक्ट चाहिए सब अवेलेबल है। तुम्हें बस कुछ नहीं करना है, तुम्हें बस इस साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करके अपने वीडियो में यूज करना है। इस वेबसाइट का लिंक चाहिए तो मुझे फॉलो करके कमेंट सेक्शन में लिख दो साउंड इफेक्ट। इसका लिंक मैं तुम्हें पर्सनली भेज दूंगा।